यहाँ पर एक बंदे ने मुझे कमेंट किया था कि भाई ये वाली गेमिंग कंसोल का अनबॉक्सिंग करो जो कि Amazon पे 199 में अवेलेबल है। मैंने सोचा भाई 199 वाला कौन सा गेमिंग कंसोल है, तो मैंने फिर भी इसको परचेज कर लिया। यहाँ पर जब मैं इसको अनबॉक्स कर रहा हूँ तो भाई ये गेमिंग कंसोल के नाम पे हमें लूट लिया गया है। ये नॉर्मली वो जो 30-40 वाले जो गेमिंग आते थे ना मेले में या फिर बाजार में, आप लोगों ने देखा होगा जिसके अंदर पानी होता है, आप जैसे ही बटन दबाते हो उसमें से रिंग उछल के उस स्टिक्स में जाके बीच में अटकती है। तो भाई ये वही है, बस गेमिंग कंसोल के अंदर आपको ये देखने मिल जाता है। फिर भी भाई चलेगा, ठीक है, आप लोगों ने अभी बोल दिया तो कर लिया इसकी अनबॉक्सिंग। अगर आपको अच्छा लगा रहेगा तो बाय लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो आप लोग चेकआउट कर लेना।